नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं कफ राहत कफ सिरप के बारे में। इसके फायदे जानेंगे, नुकसान जानेंगे और इसे इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिन तक इसका इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को भी इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए अपना डॉक्टर राज को कीजिए सब्सक्राइब, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलेगा। दोस्तों, कफ राहत सिरप आता है दिवीसा कंपनी वालों का और इसका एमआरपी है 93 रुपये और ये 100 ml की बोतल में आपको मिलेगा। और दोस्तों, इसका जो कंटेंट्स है वो भी देख लेते हैं, इसमें क्या क्या डाला गया है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, इसमें है यष्टि मधु, तुलसी, कंठकारी, बनसफा और वासा, पिपली, कुलांजन और तलिस, सप्तरा, शुंठी, शटी, सतपुदीना, शहद, चीनी जैसे इसमें आयुर्वेदिक कंटेंट्स का इस्तेमाल किया गया है, जिसका कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसका इस्तेमाल कैसे कैसे खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, ये हर प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, बहती नाक, नाक बंद, काली खांसी, सर्दी जुखाम वाली खांसी। जो लोग बीड़ी तंबाकू पीते हैं, खाते हैं तंबाकू, उनको जो होती है खांसी, उसको ठीक करने के लिए। और सर्दी जुखाम, फ्लू, बहती नाक, एलर्जी वाली खांसी, यानी कि हर टाइप की खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, जिन लोगों को रेशा जम जाता है छाती में, खांस इन्फेक्शन की वजह से, सर्दी जुकाम की वजह से, उन लोगों को भी इसका इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट मिलता है और ये बिल्कुल सेफ है। ये पूरा परिवार इसको ले सकता है, यानी कि बच्चे, बड़े, बूढ़े, कोई भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसकी डोज की बात कर लेते हैं, इसको कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, अगर बच्चा 6 साल तक का है तो उसे 2.5 ml देना है, यानी कि आधा चम्मच देना है दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम को। और अगर बच्चा 6 साल से लेके 12 साल तक का है तो उसे 5 ml देना है, यानी कि 1 चम्मच देना है दिन में 3 बार। और अगर बच्चा बड़ा है, यानी कि बड़े एडल्ट की डोज जो होती है वो है 12 साल से जो भी बड़ा है, उसे 2 चम्मच देना है, यानी कि 10 ml देना है दिन में 3 बार। दोस्तों, इसके साथ में अगर आप थोड़ा सा गर्म पानी, आधा कप ल्यूक वार्म वाटर का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि हल्का गुनगुना पानी इस्तेमाल करते हैं, तो इसका रिजल्ट डबल हो जाता है। और जिन लोगों को सांस की दिक्कत रहती है, कई बार क्या होता है कि सर्दी जुकाम इन्फेक्शन इतनी बढ़ जाती है, चेस्ट इन्फेक्शन इतनी बढ़ जाती है कि सांस लेने में दिक्कत होती है, तो उस कंडीशन में भी इसको दिया जा सकता है, उसमें भी बहुत रिलीफ मिलेगा। दोस्तों, इसका उपयोग 3 दिन से लेकर 1 हफ्ते तक बताते हैं डॉक्टर, और जैसी पेशेंट की कंडीशन होगी उसी प्रकार से इसको आगे या कम या बढ़ बता देते हैं डॉक्टर। तो इसे आप अपनी मर्जी से इस्तेमाल कर भी सकते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल आयुर्वेदिक है। वैसे इसका कोई भी नुकसान नहीं होता है। फिर भी जब भी इस्तेमाल करें, एक बार अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें, क्योंकि इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। आयुर्वेदिक तो है, फिर भी कई चीजें कई लोगों को सूट नहीं करती हैं, तो इस प्रकार से इसमें भी कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिले हैं, जैसे कि इसको लेने से सिर दर्द होता है, या फिर चक्कर आते हैं, उल्टी आती है, या फिर खुजली होती है शरीर में। तो इसे दोस्तों आप तुरंत बंद करके अपने डॉक्टर को जरूर दिखाइए। वैसे तो ये बिल्कुल आयुर्वेदिक है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, मैंने पहले आपको कहा है ऐसा, लेकिन फिर भी हमारा फर्ज होता है कि हर मेडिसिन का आपको साइड इफेक्ट भी बताएं, क्योंकि आप बाद में बोलोगे कि आपने ये तो बताया नहीं था और हमें ये प्रॉब्लम होगी इसको लेने से। तो दोस्तों, जब भी इस्तेमाल करें डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।